फिटनेस क्लब। तो ये ऑलरेडी ऑपरेशनल है 4th फ्लोर पे। तो ये है हमारा पीकेएस टाउन हॉल का कंस्ट्रक्शन। इसके ऊपर ही आप देखेंगे तो होटल एंड स्टूडियो अपार्टमेंट का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। ये लेंसकार्ट का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पे कि कुछ इंटीरियर का वर्क चल रहा है। तो इस वाले शॉप में आएगा लेंसकार्ट। ये फिटनेस क्लब है, ये ऑलरेडी आ चुका है यहाँ पे। और रिलायंस का बोर्ड लगा हुआ है, रिलायंस स्मार्ट। अब देखो कब आता है रिलायंस ट्रेंड। हल्दीराम का भी बोर्ड लगा हुआ है, बट कब आ रहा है देखते हैं। तो अभी इन्होंने एक ऑफिस का लॉन्च किया है, सेमी फर्निश्ड ऑफिस 33.99 लाख में। आप देख सकते हैं इसका एडवर्टाइजमेंट चल रहा है। यदि किसी को ऑफिस बुक करना हो तो आके यहाँ आके देख सकते हैं। तो इस तरह से दिखेगी लॉबी। तो यहाँ पर कुछ ये वॉशिंग मशीन रखी हुई है और टीवीज रख रखे हैं यहाँ पे। तो जब भी आप कोई नई चीज बुक करते हैं तो आज आपको एज ए टोकन और गिफ्ट आपको आइदर वॉशिंग मशीन, टीवी या कोई और चीजें मिल जाती है यहाँ पे। तो ये ऑफर टाइम टू टाइम निकलती रहती है। अब अभी वैलिड है नहीं या नहीं है ये तो नहीं पता, बट इस तरह की स्कीम चलती रहती है यहाँ पे। तो यहाँ का ये सेल्स ऑफिस है। यहाँ पर बैठ के आप बिजनेस क्वेरीज कर सकते हैं। देन फर्दर ए एंड बी पोर्शन मेरे 7 पे खत्म हो जाता है। सी एंड डी पोर्शन के ऊपर 8 to 15 ऑफिसेज एंड स्टूडियो अपार्टमेंट्स आ जाते हैं। एंड 16 to 23 इस 4-star होटल जो हमने आईटीसी फॉर्च्यून से टाई अप किया हुआ है। होटल स्टार्ट फ्रॉम होटल फ्रॉम दिस 16 to 23 करीबन 102 कमरे की प्रॉपर्टी है। स्टूडियो अपार्टमेंट, ये स्टूडियो अपार्टमेंट्स है। ओके। और इसकी लोकेलिटी के बारे में बताइए कि तो लोकेलिटी की अगर हम बात करते हैं, दिस इज द सेंटर पॉइंट ऑफ नोएडा एक्सटेंशन। अगर हम नोएडा एक्सटेंशन में आते हैं, सबसे पहला राउंड अबाउट आता है 4 मूर्ति जिसे हम गोर चौक कहते हैं। उसका नेक्स्ट राउंड अबाउट है 1 मूर्ति गोल चक्कर। उसी भी बैंक ऑन रोड ये प्रोडक्ट पड़ता है। मेन 130 मीटर रोड पे प्रोडक्ट पड़ता है आपका। इसी के जस्ट बैक साइड में आप बात करें रेजिडेंशियल तो करीबन 1.5 लाख अपार्टमेंट्स आ जाते हैं इसके जस्ट बैक साइड में। एंड वेल कनेक्टेड टू रोड है, जो कि मॉल हमने पूरा लीजिंग मॉड्यूल पे बनाया है जिसमें हम मल्टीपल ब्रांड्स को ला रहे हैं। आज के टाइम पे बर्गर किंग ऑलरेडी मेरा ऑपरेशनल है, जिसके साथ में और करीबन 10 से 15 ब्रांड्स मेरे विद इन 2 to 3 months ऑपरेशनल हो जाएंगे। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल ट्रैवलर। तो आज हम जा रहे हैं एक कंस्ट्रक्शन साइट विजिट करने के लिए जिसका नाम है पीकेएस सेंट्रल टाउन। तो आप देख सकते हैं सामने बिल्डिंग है। तो हम ये घूम के जा रहे हैं। यहीं पे एक दूसरी प्रॉपर्टी भी है यूबेरिया करके, यूफेरिया। तो आज जाके देखते हैं कि कंस्ट्रक्शन में क्या चल रहा है। लास्ट में हमने विजिट किया था कि मंथ ऑन मंथ बेसिस में क्या कंस्ट्रक्शन में अपडेट है, क्या चीज़ें बनी है, क्या उन्होंने ऐड किया है, टिल दिवाली तक वो पोजीशन दे भी पाएंगे या नहीं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं गैदर कर रहा हूँ और आपको शेयर करूँगा। तो अभी ये बैक साइड में है। बैक साइड में उन्होंने कुछ पेंट कर लिया है। यहाँ पर ब्रिक्स को गैप को फिल करने का काम चल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड ये एक सेंट्रल गेट है 30 फीट का, ये भी बन रहा है यहाँ पे, उसमें भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है। और ये फिटनेस क्लब का बोर्ड लग गया है। तो यहाँ पर जिम वगैरह स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम जा रहे हैं फ्रंट साइड की तरफ। तो कुछ इस तरह से दिखता है और ये इसके अपडेट है। तो यहाँ पर फिटनेस क्लब का लोगो लग चुका है। सेंट्रल गेट, बर्गर किंग ऑलरेडी ऑपरेशनल है यहाँ पे। और अब हम चलते हैं इसके फ्रंट साइड की तरफ। तो यहाँ पर कुछ हैं लड़के जो बेच रहे हैं स्टूडियो अपार्टमेंट एंड ऑल। तो जब भी आएंगे तो इसी तरह के बेचते दिख जाएंगे यहाँ पे। तो ये है फ्रंट साइड से, मीन्स एक मूर्ति वाले रास्ते की तरफ जाते समय ये दिखता है। तो ये इसकी प्रोग्रेस है। यहाँ पर धीरे धीरे गैप फिल हो रहे हैं। और ये सेंट्रल गेट में भी कुछ काम चल ही रहा है। तो इसमें फॉल सीलिंग का काम हो चुका है और सेंट्रल में जब आते हैं तो इस तरह की दिखते हैं। इसमें भी फ्लोरिंग का काम बाकी है, कंस्ट्रक्शन चल रही है इसकी। तो 4th फ्लोर में जिम ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे गेमिंग जोन अभी स्टार्ट होगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे सामने, तो सामने एक ये मेन सड़क है 130 मीटर की, जो कि 4 मूर्ति को एक मूर्ति से कनेक्ट करती है। और यहाँ पे इनका
यहाँ पर एक मूर्ति चौक है और सामने कुछ प्रोजेक्ट दिख रहे हैं, रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट जैसे चेरी काउंटी एंड ऑल। तो 130 मीटर की सड़क ये है, यहाँ पर रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है और इसके पास में बना है पीकेएस टाउन सेंट्रल। तो फिर इसके अंदर जाके देखते हैं कि क्या क्या काम चल रहा है, क्या प्रोग्रेस हुई है। तो ये है अंदर जाने का गेट। तो एज कम्पेयर टू लास्ट टाइम अभी हुई है फॉल सीलिंग इसका काम इसमें हो गया, जो कि लास्ट टाइम नहीं था। यदि आप जाएंगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा। फ्लोरिंग का काम बाकी है बट फॉल सीलिंग का काम हो चुका है, इसमें लाइट्स वगैरह लगनी बाकी है। और यहाँ पर फायर सेफ्टी के इक्विपमेंट वगैरह लग रहे हैं, इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस वगैरह लग रहे हैं यहाँ पे। और यहीं पर आप देख सकते हैं कि इसका सेंट्रल एरिया है। तो ये मेन एरिया है जो कि ओपन रहेगा और इसके ऊपर ये छत है, इसको कवर करने का काम चल रहा है, अभी काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर से ऐसा दिखता है। अब चलते हैं इसके स्टूडियो अपार्टमेंट वाले सेक्शन की तरफ कि कैसा दिखेगा। तो यंग होम्स करके इनका स्टूडियो अपार्टमेंट है, उसका एक सैंपल फ्लैट यहाँ पे बना रखा है जिसका कि कंस्ट्रक्शन काफ़ी बाद में चलेगा। तो अभी हम जाके देख सकते हैं कि कैसा दिखता है ये स्टूडियो अपार्टमेंट। तो इसके यहाँ पर स्टोरेज वगैरह है, सामान वगैरह इसमें रख रहा है। अभी देखते हैं वेदर ये ओपन है या नहीं है। तो आप यदि अंदर एंटर करते हैं तो कुछ इस तरह का एक आपको एरिया मिलता है, ड्राइंग रूम टाइप का। और आपको एक छोटा सा किचन मिलता है, यहाँ पे देख सकते हैं। और किचन है, ओवन इसमें रखा हुआ है, किचन है, ये टेबल है, इसमें कुछ चीज़ें रख सकते हैं। और एक छोटा सा बेडरूम यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं। साइज ये है, बाकी इंटीरियर जैसा आप कराना चाहो। तो ये एक सैंपल फ्लैट है और इसके साथ में यहाँ पर एक बाथरूम है, टॉयलेट, जो कि एक छोटी फैमिली के लिए सफिशिएंट है। तो ये इसका स्टूडियो अपार्टमेंट है, आइडियल फॉर बैचलर, कॉलेज स्टूडेंट, वर्किंग प्रोफेशनल एंड ऑल। तो ये इसका स्टूडियो अपार्टमेंट है। तो अब मैं आपको ले जाता हूँ इसके बैक साइड की तरफ, जस्ट दिखाने के लिए कि कितना काम चल रहा है, इसमें क्या प्रोग्रेस हुई है। लकीली आज वेदर थोड़ा ठीक है, उतनी गर्मी नहीं है यहाँ पे। 22 जून 22 जून तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर काम चल रहा है, सामने आप देख सकते हैं बैक साइड में काम है, फ्लोरिंग का काम हो रहा है। और ये अदर टावर है, कुछ में लोग रहते हैं और कुछ में अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो इसी के पास में ये अपार्टमेंट है जो दिख रहा है, फुल्ली ऑक्युपाइड है, बहुत सारी फैमिलीज इसमें रहती है। सामने अजनारा का है, हजारों फ्लैट यहाँ पर बने हुए हैं। यहाँ पर भी काम चल ही रहा है सबका। तो यहाँ पर है फ्रेंच अपार्टमेंट बिल्कुल सामने, और ये 30 फीट का एक बड़ा सा गेट, यहीं से एग्जिट होगा, एंट्रेंस सामने है। तो बैक साइड में भी काम कंटिन्यू है, इंटीरियर वर्क चल रहा है, बाकी पिलर स्ट्रक्चर सारा हो चुका है। और ये लोअर ग्राउंड फ्लोर है, यहाँ पर भी कुछ प्रोग्रेस दिख रही है एज कम्पेयर टू लास्ट मंथ विजिट। तो इस प्रोजेक्ट की खास बात ये है कि तीनों तरफ से खुला है, फ्रंट साइड से, और जहाँ पर मैं खड़ा हूँ ये इसके पीछे सारे अपार्टमेंट हैं। बैक साइड में रेजिडेंशियल टावर है, फ्रेंच अपार्टमेंट है, अजनारा है। और फ्रंट साइड में 130 मीटर की मेन सड़क है जो कि चार मूर्ति को एक मूर्ति से कनेक्ट करती है। और इसके 3 साइड ओपन है, यहाँ पर एक अनदर मॉल आ रहा है। तो ये टोटल एरिया है। अब मैं इसके अंदर से जाके देखता हूँ कि क्या चल रहा है। तो शॉप्स कुछ इस तरह की दिखाई देंगी, जो भी आपका एरिया है।
इसमें जो भी शॉप आएगी वो अपना इंटीरियर कराएगी और हैंड ओवर ले लेगी एज पर दियर रिक्वायरमेंट। तो ये लॉबी है, प्रॉपर बनी हुई, सब कुछ काम इसमें हो चुका है। बट इसमें सेंट्रली एसी नहीं है, इसमें हाई स्ट्रीट शॉपिंग मार्ट टाइप का है। तो इसमें फ्लोरिंग का काम भी हो रहा है, जो ये देख रहे हैं ब्लू वाला, ये लास्ट टाइम में नहीं था, तो इसमें बिछना स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं टाइल वगैरह ऑलरेडी लग रही है यहाँ पे। तो इसी तरह से पूरे इस फ्लोर को कवर किया जाएगा। इसको देखकर ऐसा लगता है कि दिवाली तक कुछ प्रोग्रेस हो जाएगी, कुछ नए ब्रांड आ जाएंगे यहाँ पे। ऊपर से इसको कवर कर रहे हैं। तो ये इसमें पहला गेट ये है, अनदर गेट फॉर एंट्रेंस, और थर्ड गेट सामने दिख रहा है। और ये मेन गेट है, इसमें कुछ पुताई का या बाकी काम चल रहा है। तो इसको ऊपर से कवर कर दिया है, इस तरह से कवर कर दिया है यहाँ पे। और सीढ़ियाँ वगैरह ऊपर जाने को सारी इसमें इंस्टॉल हो गई हैं, देख सकते हैं यहाँ से। जब ऑपरेशन होगा तो खोल दिया जाएगा। और यदि आप यहाँ पर खड़े होते हो तो आपको ये दिखता है सामने चार मूर्ति की तरफ जाने वाला रास्ता, और एपिक्स मॉल, सामने 130 मीटर की एक सड़क, और ये है आपका। तो काफी बड़ा एरिया है, पार्किंग आप यहाँ कर सकते हैं अंडरग्राउंड पे। जब फुल्ली बन जाएगा तो अच्छा लगेगा देखने में। अभी मैं हूँ बिल्कुल कॉर्नर पे, तो इस वाले कॉर्नर पे जहां मैं खड़ा हूँ, देखने पर आपको दिखता है आगे फ्रेंच अपार्टमेंट, अजनारा अपार्टमेंट, और इतनी चौड़ी सड़क और गाड़ी पार्क करने की जगह और शॉप्स। तो इस तरह की जितने भी शॉप हैं आपको सारी खुली दिखेंगी इस वाले कोने। अब जाते हैं इस वाले पे। तो ये है, इसके आगे मेन सड़क है 130 मीटर की, और इसके आगे रेजिडेंशियल अपार्टमेंट है। तो यहाँ पर आपको मिलता है। तो इस शॉप की लोकेशन बड़ी अच्छी है, दोनों तरफ ओपन है, कॉर्नर की है। तो ये सामने सड़क है, ये सर्विस लाइन है, इसके बगल में मेन सड़क है, और इसको कनेक्ट करने के लिए कुस्ता बना हुआ है नाले के ऊपर। और यहाँ पे इसका लुक दिखता है, तीनों 3 साइड ओपन। और इसका जो ट्राई कलर है वो इसका यूएसपी है। और इसके ऊपर जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है उसमें आपके होटल प्लस स्टूडियो अपार्टमेंट एंड ऑफिस सारे आएंगे यहाँ पे। तो इनके बारे में पता करते हैं क्या प्लानिंग है और कैसे चलता है। चल रही ये सारे ब्रांड के नेम है जो भी पीकेएस टाउन हॉल पे, टाउन सेंट्रल में आपको नजर आएंगे, हल्दीराम, लोग्स, लेंसकार्ट एंड ऑल। तो इसका ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ पे इनका काम चल रहा है। तो ये गैलरी है, नो चेंज। तो गाइस देख सकते हैं अभी हम सेकंड फ्लोर पे। तो यहाँ पर इसके काफ़ी बन गई हैं, और यहाँ पर एक ऑपरेशनल जिम है, हाई क्वालिटी जिम। तो ये ऑलरेडी इसका पोजीशन मिल गया है, और आप देख सकते हैं कई सारे लोग इसमें काम कर रहे हैं। तो इसमें जिम है, ऑलरेडी ऑपरेशनल है। और यहाँ पर एक शॉप रेडी हो रही है। सेकंड फ्लोर से कुछ इस तरह का नज़ारा दिखेगा। यहाँ पर शॉप है, यदि आप खड़े होते हैं यहाँ पर तो आपको इस तरह से नज़ारा दिखेगा। प्रोग्रेस इसमें साफ नज़र आ रही है एज कम्पेयर टू लास्ट 30 डेज। ये एंट्री एग्जिट पॉइंट,
तो ये लिफ्ट लॉबी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे सामने, तो सामने एक ये मेन सड़क है 130 मीटर की, जो कि 4 मूर्ति को एक मूर्ति से कनेक्ट करती है। और यहाँ पर एक मूर्ति चौक है और सामने कुछ प्रोजेक्ट दिख रहे हैं, रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट जैसे चेरी काउंटी एंड ऑल। तो 130 मीटर की सड़क ये है, यहाँ पर रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है और इसके पास में बना है पीकेएस टाउन सेंट्रल। तो फिर इसके अंदर जाके देखते हैं कि क्या क्या काम चल रहा है, क्या प्रोग्रेस हुई है। तो ये है अंदर जाने का गेट। तो एज़ कम्पेयर टू लास्ट टाइम अभी हुई है फॉल सीलिंग, इसका काम इसमें हो गया जो कि लास्ट टाइम नहीं था। यदि आप जाएंगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा। फ्लोरिंग का काम बाकी है बट फॉल सीलिंग का काम हो चुका है, इसमें लाइट्स वगैरह लगनी बाकी है। और यहाँ पर फायर सेफ्टी के इक्विपमेंट वगैरह लग रहे हैं, इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस वगैरह लग रहे हैं यहाँ पे। और यहीं पर आप देख सकते हैं कि इसका सेंट्रल एरिया है। तो ये मेन एरिया है जो कि ओपन रहेगा और इसके ऊपर ये छत है, इसको कवर करने का काम चल रहा है, अभी काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर से ऐसा दिखता है। अब चलते हैं इसके स्टूडियो अपार्टमेंट वाले सेक्शन की तरफ कि कैसा दिखेगा। तो यंग होम्स करके इनका स्टूडियो अपार्टमेंट है, उसका एक सैम्पल फ्लैट यहाँ पे बना रखा है जिसका कि कंस्ट्रक्शन काफ़ी बाद में चलेगा। तो अभी हम जाके देख सकते हैं कि कैसा दिखता है ये स्टूडियो अपार्टमेंट। तो इसके यहाँ पर स्टोरेज वगैरह है, सामान वगैरह इसमें रख रहे हैं। अभी देखते हैं वेदर ये ओपन है या नहीं है। तो आप यदि अंदर एंटर करते हैं तो कुछ इस तरह का एक आपको एरिया मिलता है, ड्राइंग रूम टाइप का। और आपको एक छोटा सा किचन मिलता है, यहाँ पे देख सकते हैं। और किचन है, ओवन इसमें रखा हुआ है, किचन है, ये टेबल है, इसमें कुछ चीज़ें रख सकते हैं। और एक छोटा सा बेडरूम यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं। साइज ये है, बाकी इंटीरियर जैसा आप कराना चाहो। तो ये एक सैम्पल फ्लैट है और इसके साथ में यहाँ पर एक बाथरूम एंड टॉयलेट, जो कि एक छोटी फैमिली के लिए सफिशिएंट है। तो ये इसका स्टूडियो अपार्टमेंट है, आइडियल फॉर बैचलर, कॉलेज स्टूडेंट, वर्किंग प्रोफेशनल एंड ऑल। तो ये इसका स्टूडियो अपार्टमेंट है। तो अब मैं आपको ले जाता हूँ इसके बैक साइड की तरफ, जस्ट दिखाने के लिए कि कितना काम चल रहा है, इसमें क्या प्रोग्रेस हुई है। लकीली आज वेदर थोड़ा ठीक है, उतनी गर्मी नहीं है यहाँ पे। 22 जून 22 जून को मैं देख रहा हूँ यहाँ पर का काम। तो यहाँ पर काम चल रहा है, सामने आप देख सकते हैं बैक साइड में काम है, फ्लोरिंग का काम हो रहा है। और ये अदर टावर है, कुछ में लोग रहते हैं और कुछ में अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो इसी के पास में ये अपार्टमेंट है जो दिख रहा है, फुल्ली ऑक्यूपाइड है, बहुत सारी फैमिलीज इसमें रहती है। सामने अजनारा का है, हजारों फ्लैट यहाँ पर बने हुए हैं। तो यहाँ पर भी काम चल ही रहा है सबका। तो यहाँ पर है फ्रेंच अपार्टमेंट बिल्कुल सामने, और ये 30 फीट का एक बड़ा सा गेट, यहीं से एग्जिट होगा, एंट्रेंस सामने है। तो
तो बैक साइड में भी काम कंटिन्यू है, इंटीरियर वर्क चल रहा है, बाकी पिलर स्ट्रक्चर सारा हो चुका है। और ये लोअर ग्राउंड फ्लोर है, यहाँ पर भी कुछ प्रोग्रेस दिख रही है एज़ कम्पेयर टू लास्ट मंथ विजिट। तो इस प्रोजेक्ट की खास बात ये है कि तीनों तरफ से खुला है, फ्रंट साइड से, और जहाँ पर मैं खड़ा हूँ ये इसके पीछे सारे अपार्टमेंट हैं, बैक साइड में रेजिडेंशियल टावर है, फ्रेंच अपार्टमेंट है, अजनारा है, और फ्रंट साइड में 130 मीटर की मेन सड़क है जो कि चार मूर्ति को एक मूर्ति से कनेक्ट करती है। और इसके 3 साइड ओपन है, यहाँ पर एक अनदर मॉल आ रहा है। तो ये टोटल एरिया है। अब मैं इसके अंदर से जाके देखता हूँ कि क्या चल रहा है। तो शॉप्स कुछ इस तरह की दिखाई देंगी, जो भी आपका एरिया है। इसमें जो भी शॉप आएगी वो अपना इंटीरियर कराएगी और हैंडओवर ले लेगी एज़ पर देयर रिक्वायरमेंट। तो ये लॉबी है, प्रॉपर बनी हुई, सब कुछ काम इसमें हो चुका है। बट इसमें सेंट्रली एसी नहीं है, इस पर हाई स्ट्रीट शॉपिंग मार्ट टाइप का है। तो इसमें फ्लोरिंग का काम भी हो रहा है, जो ये देख रहे हैं ब्लू वाला, ये लास्ट टाइम में नहीं था, तो इसमें बिछना स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं टाइल वगैरह ऑलरेडी लग रही है यहाँ पे। तो इसी तरह से पूरे इस फ्लोर को कवर किया जाएगा। इसको देखकर ऐसा लगता है कि दिवाली तक कुछ प्रोग्रेस हो जाएगी, कुछ नए ब्रांड आ जाएंगे यहाँ पे। ऊपर से इसको कवर कर रहे हैं। तो ये इसमें पहला गेट ये है, अनदर गेट फॉर एंट्रेंस, और थर्ड गेट सामने दिख रहा है। तो मतलब इन आउट आप कहीं से भी कर सकते हैं।